आज के टाइम में तुम्हें हर कार में एलॉय व्हील मिलेगा, लेकिन किसी भी पुलिस कार में नहीं, क्योंकि पुलिस कार में हमेशा ही स्टील व्हील यूज होते हैं। लेकिन ऐसा क्यों? दरअसल पुलिस व्हीकल कोई नॉर्मल कार नहीं होती। इन्हें क्राइम स्पॉट पर जाने और क्रिमिनल्स का पीछा करने के लिए खराब रोड्स पर भी तेजी से चलाया जाता है। इस दौरान व्हील्स को गड्ढे, ब्रेकर, जंप वगैरह सब कुछ झेलना पड़ता है। ऐसी सिचुएशन में एलॉय व्हील के क्रैक होने के ज्यादा चांस रहते हैं, और अगर हाई स्पीड में एलॉय व्हील क्रैक हुआ तो कार कंट्रोल से बाहर हो जाएगी और फिर गेम ओवर। लेकिन स्टील व्हील में ऐसा नहीं होता। स्टील व्हील एलॉय से ज्यादा हैवी, स्ट्रॉन्ग और इम्पैक्ट प्रूफ होते हैं। ये स्ट्रॉन्ग इम्पैक्ट पड़ने पर बैंड हो जाते हैं और फिर सिर्फ 2 मिनट की हथौड़ेबाजी से बिल्कुल ठीक भी हो जाते हैं, और ऊपर से एलॉय से ज्यादा सस्ते भी होते हैं। इसलिए पुलिस कार्स में हमेशा स्टील व्हील का ही यूज होता है।